दोस्तों ये है दुनिया का सबसे खतरनाक 300 साल पुराना राजा महाराजा के समय का पहेली। और इस पहेली का खास बात है इस पक्षी जैसा दिखने वाला मेटल में फंसे रिंग को बाहर निकालना। बहुत सारे जल्दबाज लोग जल्दबाजी में रिंग को नीचे ऊपर करके बाहर निकालने का प्रयास करेंगे, लेकिन ऐसे करने पर ये पहेली कभी सॉल्व ही नहीं होगा, क्योंकि इस पहेली का रास्ता हर जगह से बंद है। इस पहेली को सिर्फ वही लोग सॉल्व कर सकते हैं जिसका दिमाग बाकी लोगों के मुकाबले काफी तेज हो। आइए समझते हैं इस पहेली को सॉल्व कैसे करें। लेकिन वो देखने से पहले छोटा भाई समझकर प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में लाल दिल भेज देना। दोस्तों इस पहेली को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले रिंग को यहाँ पर ले आना है। उसके बाद इस मेटल को भी रिंग के पास रख देना है। उसके बाद मेटल को उल्टा कर देना है। मेटल के एक हिस्से को रिंग के अंदर डालकर रिंग को बाहर निकाल लेना और ये पहेली बड़ी ही आसानी से सॉल्व हो जाएगी।